हाय गाइस, मेरा नाम है अभिजीत और आप देख रहे हैं अभिजीत द ब्लॉगर। तो आज आप लोगों के साथ मैं बात करने वाला हूँ बोटस्टोन 1200F ब्लूटूथ स्पीकर के बारे में। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। तो अभी आया ऊंट पहाड़ के, अभी आया बॉक्स टेबल के ऊपर है। तो चलिए अनबॉक्सिंग करते हैं। यहाँ पर है अपन का श्रेयस अय्यर और यहाँ पर है स्पेसिफिकेशन। बॉक्स के ऊपर काफ़ी सारा स्पेसिफिकेशन दिया हुआ है, लेकिन हम लोग इसको आगे चलते जब अनबॉक्स करेंगे तब डिटेल में रिव्यू करने वाले हैं। तो चलिए बढ़ते हैं कलर ऑप्शन की तरफ। ये 3 कलर में अवेलेबल है, लेकिन मेरे पास जो है वो है ग्रे एंड येलो, और बॉक्स के ऊपर आपको सेम कलर देखने को मिलेगा। तो चलिए देखते हैं बॉक्स कंटेंट क्या क्या है। 1 पोर्टेबल वायरलेस स्पीकर, 1 टाइप सी केबल, 1 ऑक्स केबल, 1 यूज़र मैनुअल, 1 वारंटी कार्ड, 1 कैटलॉग एंड 1 शोल्डर स्ट्रैप। तो चलिए इसको अनबॉक्स करते हैं। चलिए देखते हैं इसके अंदर। तो ये है यूज़र मैनुअल, सेटअप गाइड, कुछ इस तरह। इसको रखते हैं साइड में। यह है वारंटी कार्ड, 1 ईयर मैन्युफैक्चरर वारंटी। ये है टाइप A टू टाइप C केबल। दिस इज ऑक्स केबल। ये है कैटलॉग बोट की तरफ से। सब एक्टर और क्रिकेटर ऐड कर चुके हैं बोट की तरफ से। दिस इज a sticker from boat and the last one is shoulder strap। आप इसको लगा के कहीं भी आउटडोर के लिए जा सकते हैं। बहुत ही अच्छा है ये स्ट्रैप, इसका क्वालिटी बहुत ही अच्छा है। तो चलिए सबको रखते हैं साइड में, आते हैं कंटेंट की तरफ। वाओ, थोड़ा हैवी है। इसका वेट है 1 kg 740 ग्राम। बोट क्लेम करता है कि इसके अंदर 14 वाट का स्पीकर है। तो चलिए बढ़ते हैं डिज़ाइन एंड बिल्ड क्वालिटी की तरफ। डिज़ाइन के मामले में ये काफ़ी हद तक 1200 के जैसा ही है। आप लोगों को सेम 360 डिग्री एरोनॉमिक डिज़ाइन मिल रहा है। दोनों साइड है बेस रेडिएटर और उसके अराउंड में है RGB LED लाइट। लेकिन मैं अगर इसका बिल्ड क्वालिटी की बात करूँ, बिल्ड क्वालिटी थोड़ा ज़्यादा अच्छा लगा मेरे को 1200 से, क्योंकि आप लोग इसके ऊपर जो फैब्रिक का काम देख रहे हैं ये थोड़ा प्रिंटेड है और ज़्यादा अट्रैक्टिव भी देखने को लग रहा है। लेकिन आप लोग अगर 1200 परचेस करते हैं तो उसमें आप लोगों को सेम कलर मिलता है। और आप लोग इसका बीच में देख रहे हैं कि एक सिलिकॉन रबर स्ट्रैप भी दिया हुआ है, जिसके अंदर सारे बटन दिया हुआ है, आप लोग यहाँ से कंट्रोल कर सकते हैं। तो चलिए करते हैं इसको ऑन। वाह, ऑन होते ही एक बहुत दमदार साउंड आया। और आप लोग देख सकते हैं कि ऑन होने के बाद ही ये जो RGB लाइट है ये ऑन हो गया। और भाई मेरे को ये RGB लाइट जस्ट ऑसम लगता है भाई, ऑसम, वेरी गुड। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं 7 बटन है। फर्स्ट ऑन ऑफ बटन, सेकेंड इज़ TWS फीचर्स। अगर आपके पास ये स्पीकर 2 है और आप चाहते हैं एक ही डिवाइस से कनेक्ट करना, तो दिस बटन इज़ फॉर यू। थर्ड जो बटन है ये है वॉइस असिस्टेंट का बटन। आप लोग इसको एक बार प्रेस करके इसका वॉइस असिस्टेंट यूज़ कर सकते हैं। फोर्थ इज़ प्ले एंड स्टॉप बटन। फिफ्थ जो बटन है ये है मोड बटन। मोड बटन से आप लोग किसी भी मोड में स्विच कर सकते हैं, लाइक
ब्लूटूथ से ऑक्स, ऑक्स से एफएम या एफएम से आप लोगों को यूएसबी में जाना हो तो इस बटन से आप लोग कंट्रोल कर सकते हैं। और इस बटन से आप लोग RGB लाइट को भी कंट्रोल कर सकते हैं। इसको प्रेस करके थोड़ा सा, आप देखिए मैं दिखा रहा हूँ, इसको प्रेस करके ये देखिए बंद हो गया, आप बंद कर सकते हैं। अगर फिर आप चाहते हैं कि इसको ऑन करना तो आप प्रेस कर दीजिए, ये खुद ब खुद ऑन हो जाएगा। अगर आप चाहते हैं कि बैटरी ड्रेन हो रहा है RGB लाइट की वजह से तो आप ये ऑफ करके भी गाना सुन सकते हैं। एंड द 6 इज़ प्लस बटन, मतलब ये आप वॉल्यूम आप कर सकते हैं यहाँ से। एंड द 7th लास्ट बटन इज़ डाउन बटन, आप यहाँ से वॉल्यूम डाउन कर सकते हैं। और ये आप ये जो लाइट देख रहे हैं जो जल रहा है ये है फॉर चार्जिंग। आप देख सकते हैं इसमें कितना चार्ज है। और आप पीछे देख सकते हैं कि यहाँ पर आप यहाँ से USB है, USB आप पेन ड्राइव वगैरह दे के आप गाना वगैरह चला सकते हैं। और ये है USB टाइप सी केबल, यहाँ से चार्ज होता है। ये है ऑक्स केबल और दिस इज़ रीसेट बटन। तो सामने की तरफ आपको 2 ड्राइवर मिल जाता है 76 mm का, और दोनों ड्राइवर आपको 7 वाट RMS आउटपुट देने वाला है, यानी कि आपको मिल गया 14 वाट RMS आउटपुट। तो बात करते हैं इसकी बैटरी की। बैटरी इसके अंदर आपको मिलने वाला है 3600 mAh का। तो आप इसको 9 आवर तक विदाउट RGB प्ले कर सकते हैं एंड 7 आवर तक विद RGB इसको प्ले कर सकते हैं। तो देख लेते हैं चार्जिंग के टाइम। 0 to 100 चार्ज होने में इसका टाइम लगता है अप्रॉक्स 4 आवर्स। कनेक्टिविटी में USB, ऑक्स, ब्लूटूथ 5.0 देखने को मिल जाता है। और ब्लूटूथ का जो रेंज है वो आपको 10 मीटर तक मिलने वाला है। और इसके साथ आपको मिलने वाला है FM रेडियो। इसमें आपको IPX7 सर्टिफाइड देखने को मिल जाता है, यानी कि ये टोटली वाटर रेजिस्टेंस है। आप इसको शावर के टाइम में भी बिना किसी झंझट के यूज़ कर सकते हैं। तो इसके अंदर आपको इनबिल्ट माइक्रोफोन भी मिल जाता है, तो कॉलिंग पर्पस के लिए ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा होने वाला है। तो चलिए अभी बढ़ते हैं साउंड क्वालिटी की तरफ। देखते हैं, बोट क्लेम कर रहा है कि ये 14 वाट का स्पीकर दिया हुआ है इसके अंदर। तो देखते हैं एग्जैक्ट 14 वाट आता है कि नहीं। चलिए शुरू करते हैं। तो चलिए दोस्तों, इसको डिवाइस के साथ कनेक्ट करके देखते हैं। ये कनेक्ट हो गया। अभी YouTube से सॉन्ग प्ले करते हैं। कोई हॉलीवुड या बॉलीवुड नहीं, NCS सॉन्ग। Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go. तो बढ़ते हैं RGB लाइट टेस्टिंग की तरफ।
close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. और अभी बढ़ते हैं बेस टेस्टिंग की तरफ। Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. तो दोस्तों ये था मैक्स वॉल्यूम में आप लोगों को इसका साउंड कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। मेरे को पर्सनली लगा मैक्स वॉल्यूम में इसका साउंड बिल्कुल भी नहीं फटा। अगर आप लोग इसको परचेस करना चाहते हैं तो मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। ये मेरे को फ्लिपकार्ट के ऑफ़र में मिला 2999 रुपीज़ में। इसका ओरिजिनल प्राइस है 3999 रुपीज़। और ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा प्लीज़ कमेंट कीजिए और लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिए। चलिए तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, स्टे ट्यून।